और बड़ी खबर की बात छिंदवाड़ा से, जहां कफ सिरप से एक और मासूम की मौत हो गई। एमपी में कफ सिरप से अब तक 17 बच्चों की मौत हो चुकी है। नागपुर में चल रहा था बच्ची का इलाज। 26 सितंबर को बच्ची को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ही किया था प्राथमिक इलाज। इस वक्त की बड़ी खबर छिंदवाड़ा से, जहां कफ सिरप से एक और मासूम बच्ची की जान चली गई। एमपी में कफ सिरप से अब तक 17 बच्चों की मौत हो चुकी है। नागपुर में चल रहा था बच्ची का इलाज। 26 सितंबर को बच्ची को भर्ती कराया गया था। डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ही बच्ची का प्राथमिक इलाज किया था। खबर छिंदवाड़ा से हम जिस तरीके से आपको बता रहे हैं, जहां कफ सिरप से बच्चों की मौत का मामला लगातार गर्माता जा रहा है। आरोपी डॉक्टर प्रवीण सोनी के समर्थन में आईएमए के डॉक्टर आए हैं और आज काली पट्टी बांधकर काम करेंगे। आईएमए के डॉक्टर प्रवीण को 24 घंटे में दोष मुक्त करने की मांग आईएमए के डॉक्टर कर रहे हैं और मांग पूरी नहीं होने पर हड़ताल की चेतावनी उन्होंने दी। आईएमए ने फार्मा कंपनी को जिम्मेदार इसके लिए बताया है। 3 दिन के न्यायिक हिरासत में है डॉक्टर प्रवीण सोनी। तो कफ सिरप से बच्चों की मौत का मामला, जिसमें आपको बता दें आरोपी डॉक्टर प्रवीण सोनी के समर्थन में आईएमए के डॉक्टर कल उन्होंने इसको लेकर विरोध जताया था, प्रदर्शन किया था, हाथों में बैनर पोस्टर लिए हुए। 3 तस्वीरें आप देख रहे हैं। 3 दिन की न्यायिक हिरासत में डॉक्टर प्रवीण सोनी। और जब उन्हें कल अस्पताल लेकर, जब डॉक्टर प्रवीण सोनी को पुलिस लेकर जा रही थी, मुस्कुराता हुआ डॉक्टर प्रवीण सोनी नजर आया था। डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ही बच्चों का प्राथमिक उपचार किया था और ये कफ सिरप उनके पर्चे पर लिखा था। दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं आईएमए के डॉक्टर्स की, जो कल बड़ी संख्या में सड़कों पर उतरे और डॉक्टर प्रवीण सोनी का समर्थन किया। डॉक्टर्स ने कहा जो कंपनी जिसने ये कफ सिरप बनाया वो इसके लिए जिम्मेदार है, डॉक्टर प्रवीण सोनी की इसमें कोई गलती नहीं है। छिंदवाड़ा में कफ सिरप पीने से 16 बच्चों की मौत को लेकर हंगामा जारी है। दोष मुक्त करो। कोर्ट ने आरोपी डॉक्टर प्रवीण सोनी को 3 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। तो वहीं अब डॉक्टर प्रवीण सोनी के समर्थन में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन उतर आया है। डॉक्टर प्रवीण सोनी के खिलाफ हुई इस कार्रवाई का इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने जोरदार विरोध किया है। आईएमए ने एनडीटीवी से बातचीत में कहा है कि पूरे मामले में गलती दवा बनाने वाली कंपनी की है, डॉक्टर की नहीं। दवा में इस्तेमाल किए गए केमिकल के बारे में बोतल पर नहीं लिखा था। ऐसे में डॉक्टर को दोषी ठहराना गलत है। आईएमए का अगला कदम सबसे पहला तो ये है कि इस बात का विरोध करना है कि जो डॉक्टर सोनी के साथ शासन ने उनको स्केपगोट बना के और उनके ऊपर धारा पुराने आईपीसी मेरे को मालूम है 304 कल्पिटेड होमिसाइड नॉट अमाउंटिंग टू मर्डर और उसके साथ और धाराओं के जोड़ के उन्होंने उसके ऊपर चार्ज लगाया, जो सरासर गलत है। जो इसके लिए जवाबदार हैं उनको शासन ने पूर्ण रूप से बचत की है उनकी। आईएमए के मध्य प्रदेश अध्यक्ष ने डॉक्टर प्रवीण सोनी को दोषमुक्त किए जाने और श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। जो डॉक्टर प्रवीण सोनी के अगेंस्ट में जो कृत्य किया गया है बहुत अमानवीय है और बहुत एकपक्षी है। अमानवीय इसलिए कि अकॉर्डिंग टू सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर किसी भी डॉक्टर को आप बिना किसी इंक्वायरी, बिना किसी राइट्स सबूत या बिना किसी मेडिकल एक्सपर्ट ओपिनियन के बगैर आप उसको अरेस्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि सब अरेस्ट करने के पहले इन प्रोसेस से पास आउट होना पड़ता है, जो नहीं हुआ। उन्हें रात के मध्य रात्रि 2:30 बजे गिरफ्तार किया गया, वो उसमें संदेह नज़र आता है। पर इस केस में क्या हुआ है कि उस फार्मा कंपनी को जिसने दवा बनाई है उसको अरेस्ट न करके उन्होंने उल्टा डॉक्टर को फंसा दिया। डॉक्टर प्रवीण सोनी के खिलाफ हुई इस कार्रवाई के विरोध में छिंदवाड़ा के डॉक्टर काली पट्टी बांधकर काम करेंगे। आईएमए ने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर 24 घंटे में उनकी मांगे नहीं मानी गई तो पूरे प्रदेश के डॉक्टर हड़ताल पर चले जाएंगे और देश भर के डॉक्टर भी इस आंदोलन का हिस्सा बनेंगे। क्योंकि डॉक्टर, कोई भी डॉक्टर, चिकित्सक दवा तब लिखता है जब वो इन मापदंडों के बाद में, उसके क्वालिटी कंट्रोल के बाद में वो दवा का सही रूप पाया जाता है। तो बनाने वाली कंपनी, बेचने वाली कंपनी और उसको एनओसी मिली है सेंट्रल राज्य के बाद, तो इसमें डॉक्टर कहाँ दोषी पाया जाता है। अगर आपको कोई
ऐसा मिसलीड समझ में आता है। तो सबसे पहले जिस कंपनी ने बनाई है, जो आईपीसी की धारा 27 के तहत बनाने और बेचने वाले के लिए एक नियम कानून बनाना है, वो उसको आजीवन कारावास हो सकता है। कोल्ड ड्रिंक सिरप के सैंपल अमान्य पाए जाने के बाद इसे पूरे प्रदेश में प्रतिबंधित किया गया। जांच के लिए एसआईटी गठित की गई है। इसमें शामिल ड्रग इंस्पेक्टर और प्रशासनिक ऑफिसर तमिलनाडु जाएंगे। बता दें कि तमिलनाडु के कांचीपुरम में ये दवाई तैयार होती है। एनडीटीवी के लिए छिंदवाड़ा से शाश्वत शर्मा की रिपोर्ट। और आपको बता दें कि कफ सिरप से एक और मासूम की मौत हो गई। एमपी में कफ सिरप से अब तक 17 बच्चों की मौत हो चुकी है। नागपुर में बच्ची का इलाज चल रहा था। 26 सितंबर को बच्ची को यहां अस्पताल में भर्ती कराया गया था। डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ही बच्ची का प्राथमिक इलाज किया था। तो एक और बच्ची की मौत की खबर आई है। अब ये आंकड़ा बढ़कर 17 तक पहुंच गया है, जो कि चिंता की बात है, क्योंकि अभी भी बहुत से बच्चे हैं जो अंडर ऑब्जर्वेशन हैं, जिन बच्चों को ये कफ सिरप दिया गया था। बच्चे जिनका नागपुर के अस्पताल में इलाज चल रहा है। तो मौत का आंकड़ा 17 तक पहुंच चुका है। जहरीला कफ सिरप पीने से बच्चों की मौत हो गई। 17 बच्चे, एमपी में 17 बच्चे जिनकी जान चली गई कफ सिरप पीने से। और ये कफ सिरप डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ही प्राथमिक उपचार के लिए जब बच्चों को लेकर आया गया था डॉक्टर प्रवीण सोनी के पास, तो उसने ये कफ सिरप बच्चों को प्रिस्क्राइब किया था। और इसके पीने से बच्चों की तबीयत बिगड़ी और ज्यादातर मामलों में किडनी फेल होने के चलते बच्चों की जान चली गई। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ निहारिका शर्मा हमारी संवाददाता हमारे साथ जुड़ गई है, जो लगातार इस खबर पर नजर बनाए हुए हैं। निहारिका, एक और अपडेट आ रहा है कि एक और बच्चे की जान चली गई, जो कि नागपुर में बच्ची को 26 सितंबर को भर्ती कराया गया था। इस बारे में क्या ताजा जानकारी आपके पास? बिल्कुल, देखिए आप सही कह रहे हैं। अब छिंदवाड़ा में अगर मौत के आंकड़े की बात करें तो वो 15 हो चुका है और कुल मौतों का जो औपचारिक आंकड़ा है, जो गवर्नमेंट ने हमें शेयर किया है, वो 17 हो चुका है। और अब ये जो 15वीं मौत है, ये कल देर रात नागपुर के मेडिकल कॉलेज में हुई। 1.5 साल की धानी डेहरिया है, जिसने अपनी ये जो जीवन की जंग थी वो हार गई और आखिरकार उसका देहांत हो गया। 26 सितंबर को धानी डेहरिया को भर्ती कराया गया था नागपुर के मेडिकल कॉलेज में, लेकिन उसके पहले जब उसकी हालत बिगड़ी थी तब उसे मामूली बुखार था। और मामूली बुखार को लेकर जब यहाँ पर डॉक्टर प्रवीण सोनी के पास परिजन लेकर पहुंचे थे, तो वहाँ पर ऐसा आरोप है कि वही जो कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप है वो उसे प्रिस्क्राइब किया गया था। और जो कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप प्रिस्क्राइब किया गया था, उसके चलते उसकी मौत होने की संभावनाएं जताई जा रही, आरोप लगाया जा रहा है। तो अब ये देखना होगा कि आखिरकार क्या उसे भी वो कफ सिरप प्रिस्क्राइब किया गया था। चूंकि अभी परिजनों से हमारी बातचीत नहीं हो पाई है, वे लोग इस स्थिति में नहीं है, लेकिन जो जानकारी मिल रही है वो इस तरह की है कि 15 मौतों का औपचारिक आंकड़ा सामने आ चुका है। धानी डेहरिया जो है उसने भी अपनी जीवन की लड़ाई हार गई है। और ऐसे में वो 1.5 साल की मासूम बच्ची, जिसकी ना इसमें कोई गलती थी ना उसके परिजनों की, वे डॉक्टर के पास हालत बिगड़ने के बाद जब लेकर गए थे तो उसे वो कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप दिया। लेकिन पहले मामूली बुखार था, मामूली बुखार ने किस तरह से उसकी मौत की बाजी लगा दी और उसके बाद उसे इस तरह का सिरप देने से उसकी हालत बिगड़ी, जिसके बाद उसे छिंदवाड़ा से सीधा नागपुर रेफर किया गया। 10 दिनों तक वो नागपुर में भर्ती थी, 10 दिनों तक उसका नागपुर में इलाज चला, लेकिन उसके बाद वो ये जंग हार गई और आखिरकार कल देर रात धानी डेहरिया की मौत हो गई। जी निहारिका, इसके अलावा ये भी हम आपसे जानना चाहेंगे, देखिए लगातार हम इस बारे में बात कर रहे हैं और बिल्कुल कोई नहीं चाहता है कि ये जो आंकड़ा है इसमें और इजाफा हो। अभी कुल और इतने कितने बच्चे हैं, कितना नंबर है वो जिन बच्चों का इलाज अभी भी नागपुर के अस्पताल में चल रहा है, जिन्हें ये कफ सिरप दिया गया था, और वहां से क्या जानकारी आप तक पहुंची है? फिलहाल किस कंडीशन में वो बच्चे हैं? क्या सुधार हो रहा है हालत में या तबीयत बिगड़ रही है? देखिए 5 से 6 बच्चे हैं जो अभी भी नागपुर के अस्पतालों में एडमिट है। अलग अलग अस्पतालों में है, कोई एम्स में है, कोई मेडिकल कॉलेज में है, कोई प्राइवेट अस्पताल में है। तो ऐसे में उनका इलाज अभी भी वहाँ पर जारी है। लेकिन जिस तरह की हमें सूचना मिल रही है उसके अनुसार यही है कि केवल एक बच्ची है जिसकी हालत थोड़ी बेहतर हो रही है या
स्टेबल है, बिगड़ नहीं रही है, लेकिन जो बाकी बच्चे हैं उनकी हालत गंभीर बताई जा रही है। और गंभीर इसीलिए है क्योंकि सभी के किडनी पर उस सायरप ने इफेक्ट किया है। देखिए, जाहिर सी बात है कि अगर वो डायथिलीन ग्लाइकॉल जो 0.1% होना था, अगर वो आपके सायरप में 46% तक मिला है मध्य प्रदेश की रिपोर्ट के अनुसार, और तमिलनाडु की रिपोर्ट के अनुसार तो 48 कुछ प्रतिशत मिला हुआ है, तो ऐसे में वो आपकी हेल्थ पर किस तरह का एडवर्स इफेक्ट करेगा, जिसके चलते बच्चों की स्थिति इतनी ज्यादा बिगड़ती हुई नजर आ रही है। जी, एक और अहम सवाल निहारिका, अब तस्वीरें हम सभी ने देखी डॉक्टर प्रवीण सोनी की, जब पुलिस की गिरफ्त में डॉक्टर प्रवीण सोनी था तो किस तरीके से चेहरे पर कोई शिकन, कोई किसी चीज का ऐसा पछतावा नहीं था कि गलती हुई है, मुस्कुराते हुए उसकी तस्वीरें सामने आई थी। और आईएमए के जो डॉक्टर्स हैं जिस तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं कि अगर जल्द से जल्द डॉक्टर प्रवीण सोनी को रिहा नहीं किया, जो आरोप लगाए हैं, जो एफआईआर दर्ज की है उसको कैंसिल नहीं किया, तो वो अपना आंदोलन और प्रदर्शन और ज्यादा उग्र करेंगे। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं ज्योति। देखिए, आप दो चीज़ों की बात कर रहे हैं। पहली चीज़ की अगर हम बात करें तो जो डॉक्टर प्रवीण सोनी है उसे जब जेल में शिफ्ट किया जा रहा था, चूंकि न्यायिक हिरासत मिली है उनकी 3 दिनों के लिए, तो ऐसे न्यायिक हिरासत के लिए जब उन्हें जेल लेकर गए थे पुलिस, तो वहां पर ये देखने को मिला कि किस तरह से जब कोर्ट से निकालकर उन्हें गाड़ी में बैठाया जा रहा था, तब वे लोगों से हाथ भी मिला रहे हैं, तब वे हंसते हुए भी नजर आ रहे हैं, और किसी तरह से उनके माथे पर शिकन नहीं है। लेकिन इसके बाद भी एक और तस्वीर हमारे सामने आई, जब हमारे सहयोगी शाश्वत शर्मा वहां पर एक्सक्लूसिव तरह से मौजूद थे, वहां पर और कोई नहीं था। हमने डॉक्टर प्रवीण सोनी से बातचीत करने की भी कोशिश की थी, आईडी भी लगाई, लेकिन हालांकि उन्होंने कुछ कहा नहीं, पर उस समय भी वे हंसते हुए नजर आए। वे वहां पर मौजूद कुछ लोगों के पैर भी पड़ रहे थे, उनसे मुलाकात कर रहे थे, और उसके बाद जब उन्होंने एनडीटीवी को देखा, फिर वो भागते हुए जेल के अंदर गए हैं। तो ये जो जितनी भी चीजें हैं, ये सारी चीजें उस चीज को दर्शाती है, उस जो अंदर की हमारी वो शर्म होती है उसे दर्शाती है, और वो मासूम बच्चों की जान लेने का दुख जो उन्हें बिल्कुल नहीं है, क्योंकि उनके चेहरे पर ये नजर आ रहा है कि उन्हें ऐसा लग रहा है आज नहीं तो कल वे इससे छूट जाएंगे, क्योंकि डॉक्टर्स भी उनके लिए लड़ रहे हैं। अब जैसे कि डॉक्टर्स की हम बात कर रहे थे, तो जो डॉक्टर्स हैं उन लोगों का ये कहना है कि प्रवीण सोनी का किसी तरह का कोई आरोप उनके ऊपर जो है वो सभी गलत है, निराधार है, और उनके लिए जो ये सारे मामले खोले गए हैं उन्हें जल्द से जल्द बंद करना होगा, अन्यथा वे लोग और उग्र प्रदर्शन और आंदोलन करेंगे। लेकिन सवाल केवल यही है कि क्या डॉक्टर प्रवीण सोनी को ये नहीं पता था कि वो कोलरिफ कफ सिरप के लिए ऑर्डर 2023 में ही जारी कर दिया गया था कि इट शुड नॉट बी प्रिस्क्राइब टू द चिल्ड्रन अंडर और ओवर 4 इयर्स, एंड उसके बावजूद उन्होंने वो जो दवाई है वो प्रिस्क्राइब की। उसके बाद जब आईएमए के डॉक्टर से हम ये सवाल कर रहे हैं, तो उनका ये कहना है अगर वजन के अनुसार किसी बच्चे को दवाई दी जा रही है तो वो गलत नहीं है, तो फिर इस तरह का ऑर्डर क्यों दिया? अगर स्वास्थ्य विभाग को ऐसा लगता था कि अगर वजन के हिसाब से दवाई देनी है तो फिर ये ऑर्डर भी नहीं देना था। लेकिन अगर वो ऑर्डर आया है कि डायथिलीन ग्लाइकॉल या इस तरह के कंपोनेंट्स वाले अगर कोई सायरप है वो बच्चों को नहीं दिए जाने चाहिए, तो फिर ये तो साफ है ना कि नहीं देना था। लेकिन जब अब प्रवीण सोनी से इस मामले में बातचीत की जाएगी, निकलकर चीजें सामने आएगी, तब ये क्लियर होगा कि आखिरकार उन्होंने क्यों प्रिस्क्राइब किया। क्योंकि पहले जब बात हुई थी उन्होंने कहा कि मैं आज से नहीं कर रहा हूँ, मैं पिछले कई सालों से कर रहा हूँ। अब अगर इस बार इस तरह की स्थिति बनी है तो उसमें मेरी क्या गलती? बस हमारा सवाल यही है कि अगर ये सायरप बच्चों को नहीं दिया जाना था तो इतने बच्चों को प्रिस्क्राइब क्यों किया गया? अब भी जिस बच्ची की जान गई है वो 1.5 साल की थी, योगिता ठाकरे जिसका पोस्टमार्टम हुआ वो 2 साल की थी। हम जिस बच्चे से बात करने गए थे जिसके घर पर उसके पिता ने ऑटो बेचकर इलाज कराया, वो बच्चा मात्र 3 साल 11 महीने का था। 10 अक्टूबर को उसका जन्मदिन आने वाला था, और उसके पहले अगर इस तरह की स्थिति बन जाए तो आप खुद सोचिए उस माँ की आंखों में कैसे आंसू रुकेंगे। बिल्कुल निहारिका, बहुत दर्दनाक पल और बहुत पीड़ादायक क्षण उन परिवारों के लिए जिन्होंने अपने बच्चों को खोया। बहुत शुक्रिया निहारिका, हम ताज़ा जानकारी लगातार इस खबर से जुड़ी हुई आपसे लेते रहेंगे। फिलहाल शुक्रिया आपका। तो छिंदवाड़ा में जहरीले कफ सिरप को पीने से 17 बच्चों की मौत हो गई। इनमें एक थी 2 साल की योगिता, जिसे पता नहीं था कि मामूली सी सर्दी जुकाम की कफ सिरप उसकी जिंदगी पर भारी पड़ जाएगी। योगिता अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उसका वीडियो अब जमकर वायरल हो रहा है और उसकी मौत के कुछ ही दिन पहले का है। घर में गणेश जी की स्थापना कर पूरा परिवार आरती कर रहा है। इसके साथ ही मासूम बच्ची तोतली जुबान में योगिता भी जय गणेश देवा और कर्पूर गौरम कर भगवान की प्रार्थना कर रही है। सोशल मीडिया पर योगिता का ये वीडियो वायरल हो रहा है।
दिगंबराय च दिगंबराय नमः शिवाय च नमः शिवाय त्वमेव माता च पिता त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव